पता है 24 जुलाई को मेरी हैप्पी बर्थडे आसमान पीला हो रहा है इस वक्त, बहुत पीला हो रहा है। वीडियो में शायद नहीं आ रहा, असना वीडियो में नहीं ना आ रहा ये, है ना, पीला आसमान। आज बारिश हुई है और उस वजह से कुछ सफाई तो हुई। इस तरफ मगरिब है, इस तरफ कुछ बादल हट गए हैं। क्या ये सूरज है तो ऑरेंज का सारा आसमान। बेटा, वीडियो में ऑरेंज नहीं आ रहा। क्या मंगूल है। पापा मुझे खिला के चलो खेलो। मम्मा का जाके दे। इतनी प्यारी हवा चल रही है। अब पकड़ फेंको क्यों गंदा हो गया? फेंको फेंको, लाओ। बच्चों के साथ खेलना कितना मजेदार है। नहीं नहीं है, आओ। इसके तो स्मेल हाय इसके तो स्मेल कलियां नहीं, कलियां नहीं लगी हुई हैं। हाँ लगे हैं, एक दो फूल लगे हुए हैं। लगी आगे अरफा, मजा आ रहा है। गाइस आपको पता है 24 जुलाई को मेरी हैप्पी बर्थडे मुझे पता नहीं कि 24 का या 20 खेलो।
वो अंकल हाथ तो बना चलो भाई, चलो हम खेलें, खेलें सेल्फी। हेलो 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 अब वो उधर सूरज चिपका हुआ है। पकड़ो ये क्या कर रही है? ओए बड़ा जाओ ले आओ, ले आओ, ले आओ, ले आओ।